آخر يوم في عمري حضني من أول حياتي وهم همي اللي كانت अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं सैफुल इस्लाम आज एक न्यू ब्लॉग के साथ आपके सामने पेश खिदमत है। और अभी इस टाइम पे करंटली वी आर इन HVACR ट्रेंड्स। और HVACR ट्रेंड क्या चीज़ है, इस टाइम पे इंटरनेशनल और डोमेस्टिक सप्लायर्स जो हैं इस इवेंट का जो है ना वो हिस्सा बन चुके हैं। और ये एक्सपो इस टाइम पे मैरियट होटल कराची के अंदर अपनी फुल फ्लैच पोटेंशियल के साथ रवा है। एंड लेट्स सी, हम लोग जाते हैं अंदर स्टॉल्स के ऊपर और देखते हैं कि वहाँ पे किस तरह के स्टॉल हैं, कौन कौन लोग वहाँ पे ऑन बोर्ड हैं, कम्युनिकेट किन लोगों ने वहाँ पर किया हुआ है, और क्या क्या इक्विपमेंट्स हैं, एयर हैंडलिंग यूनिट्स क्या चीज़ है, VRF सिस्टम क्या चीज़ है, चिलर सिस्टम क्या चीज़ है। लेट्स सी इन और इस चीज़ को हम आगे आके देखकर इस चीज़ के ऊपर और लोगों के इंटरव्यूज़ करते हैं और उनकी प्रोडक्ट लाइन के बारे में जानते हैं। और पाकिस्तान में इसकी जो मार्केट पोटेंशियल है वो क्या है, कितनी रीच है, कौन कौन से पोटेंशियल कस्टमर है, और हमारे मुल्क पाकिस्तान में इसका स्कोप क्या है। तो आइए चल के देखते हैं कि क्या किस तरीके से ये इवेंट अंदर चल रहा है। Transfers heat from the exhaled into the inhaled so that the inhaled warms up and his lungs do not freeze. People have learned from this, and we do have heat recovery systems now. This is something that should be present in every air handling unit system, no matter what. And there's different types of heat recovery units, and as I said, my idea is not design one. Anybody can look these up and see what they are and where they are, and what will be the best application. Heat recovery, energy wheels, there are static ones. स्टार्ट। मेरा नाम सुहेल सादिया और मैं तकरीबन 6 साल से जॉब के साथ काम कर रहा हूँ। और फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक्स फॉर उन्होंने जो है हमें चांस दिया है इस एक्टिविटी ऑर्गेनाइज करके। तो हमने यहाँ पे अपनी स्पेशल प्रोडक्ट लॉन्च की है जो कि यूरोक्लिमा का चला है हमारा, जो कि बेसिकली इसका नाम क्या है कि मॉड्यूलर चिलर है। और ये जो है मॉड्यूलर था, उसके अंदर 1 2 3 करके 4 से 5 चिलर आप लगा सकते हैं। थोड़ा सा ऊंचा बोलिए। मैक्सिमम आप जो है तकरीबन 8 से 8 चिलर लगा सकते हैं। प्लस जो है ये नोटन की कैपेसिटी पे चिलर लगा हुआ है, इन्वर्टर बेस है, इसमें हिटाची कंप्रेसर लगा हुआ है, सारे कंट्रोल जो है इसके कंसल्स के हैं। और ये हमें तकरीबन 7 से 8 प्रोजेक्ट्स पर दिए हैं, जो माइग्रेशन प्रोजेक्ट हैं, गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स हैं, कमर्शियल बिल्डिंग प्रोजेक्ट्स हैं, इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट्स हैं। प्लग एंड टाइप की चीज़ है। आप इजीली जो है इसको एक तरह का VRF रिप्लेसमेंट भी समझ सकते हैं कि जहाँ पे आप VRF लगा रहे हैं, एक हमारे इंडोर के साथ हम मल्टीपल टाइप के आउटडोर के साथ थोड़ी मल्टीपल टाइप के इंडोर्स लगाते हैं। तो आप जो है ये एक आउटडोर लगा के मल्टीपल फैन कॉइल लगा के प्लग एंड प्ले करके चला सकते हैं और रिजल्ट और इसकी ERP वगैरह बहुत ज़बरदस्त है। तो मेरे यहाँ पे एक सवाल है कि क्या इस प्रोडक्ट के साथ हम इंडोर यूनिट में हम लोग किस तरह की कैपेसिटीज़ को लगा सकते हैं, लाइक स्प्लिट यूनिट लग सकते हैं, या हम लोग इसके ऊपर कैसेट यूनिट लगा सकते हैं, या किस तरह की यूनिट लगा सकते हैं, ये थोड़ा सा भी नहीं, इसके अंदर जो है किसी किस्म की लिमिटेशन नहीं है। लाइक आप इस पर जो है डक्ट भी लगा सकते हैं, आप इस पर जो है लाइक डक्ट लगा सकते हैं, और इस तरह इंडोर यूनिट्स की तमाम काइंड लगा सकते हैं, कैसे टाइप लगा सकते हैं, डेकोरेटिव लगा सकते हैं। लाइक कोई लिमिटेशंस नहीं, हर तरह का यूज़ कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं। और इसके सेंटर कंट्रोलर होता है, तो आप चाहे तो यूनिट स्टार्ट कर सकते हैं, कहीं आपको रिमोटली लगाना है वहाँ भी लगा सकते हैं। तो मतलब बहुत ईजी टू मतलब प्लग एंड प्ले टाइप का आइटम है। कोई आपको किसी को एडिशनल मतलब एफर्ट करने की जरूरत है इसको लगाने के लिए। जैसा आप इंस्टॉल करें और इसको जो है लाइक इसका मॉड्यूलर, अगर आपको मोटिवेट करना है तो उससे 1 2 3 यूनिट्स आप ऐड करते हैं और उसका प्रोडक्ट चलता है। राइट। ऑल राइट, थैंक यू सो मच। सोहेल इसाक फ्रॉम ग्रेव्स एयर कंडीशनिंग इस टाइम में हमारे साथ है, HVAC ट्रेंड्स बाय एशरे। और इंशाल्लाह हम आगे कवर करते हैं प्रोग्राम को और बात देखते हैं कि हमारे पास और कौन कौन से ब्रांड्स यहाँ पर इस टाइम पे ऑन बोर्ड हुए हैं। राइट, वी आर एट अनदर स्टॉल for the air handling units covering Euroclima with calibration of NTI, and Mr. Abdul Hafiz would be here explaining about the product details and in what business they are dealing. He must be covering. And Assalamu alaikum warahmatullahi, Mr. Hafiz, please have a mic and please जी
मैं नेशनल टेक्नोलॉजीज़ में के हवाले से आपको बताना चाहूँगा कि नेशनल टेक्नोलॉजीज़ एक बहुत पुरानी जो है वो एयर कंडीशनिंग फर्म है। हम लोग वेरियस नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स पे काम कर चुके हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो है ना वो बहुत बड़ी अचीवमेंट्स भी की हैं जो है ना अपनी प्रोडक्ट्स की मार्केट में भी और प्रोडक्ट्स सप्लाई में भी। अच्छा, बेसिकली अभी आज जो हम एग्जीबिशन में प्रेजेंट कर रहे हैं वो प्रेजेंट कर रहे हैं अपनी एक प्रोडक्ट यूरोक्लाइमा को, और इसके अलावा हम मार्केट कर रहे हैं हिटाची में चिलर्स को। तो रिगार्डिंग यूरोक्लाइमा, इट इज़ वन ऑफ द बेस्ट एयर हैंडलिंग इक्विपमेंट from made from Italy, origin from Italy, and the assembly plant is in UAE. So alhamdulillah, all components which are coming from Italy factory to UAE factory, and all the assembly is to be done on the UAE factory. तो अभी रिसेंटली हमने पिछले दो साल के अंदर हमने ऐसा यूटी सखर बाईपास में प्रोजेक्ट सप्लाई किया है। इसके अलावा लाहौर में जो एशिया का सबसे बड़ा मॉल है डॉल्मेन मॉल, वहाँ पे भी हम लोग एयर हैंडलिंग यूनिट्स सप्लाई कर रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारे लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट्स हैं, जो कि हमें जो है ना हम लोग एक बहुत बड़ा हिस्सा मार्केट का हम कवर कर रहे हैं। ऑन हॉस्पिटल साइड पे भी हम कवर कर रहे हैं, शॉपिंग मॉल साइड पे भी कवर कर रहे हैं, इंशाल्लाह हम लोग इंडस्ट्रियल साइड पे भी जो है ना वो परस्यू कर रहे हैं। Right. Thank you. Right, thank you. Abdul Hafiz was with us from NTI, and thank you so much, Mr. Abdul Hafiz, that you have just given the briefing about the Euroclima air handling unit products, and we would be looking forward ahead that this sector may prosperous and more progressively count ahead in Pakistan market, inshallah. इंशाल्लाह थैंक यू। राइट, ये अभी इस टाइम पे हम लोग आइसबर्ग इंडस्ट्रीज़ के स्टॉल पे हैं। ये बड़ी अच्छी प्रोडक्ट इस टाइम पे ब्रॉरियस एयर हैंडलिंग यूनिट विद TB3 और मे बी TB2 क्लासिफिकेशन के साथ मौजूद है। बहुत अच्छे तरीके से प्रोडक्ट शोकेस हुई हुई हैं और काफ़ी सारे सप्लायर्स जो हैं इस पर्टिकुलर व्यू से आपको नज़र आ रहे हैं। इट वाज ऑल इन ऑल अ वेरी वंडरफुल इवेंट अंडर अ वन रूफ. All right, now we are here at Uni Air stall, and this stall is communicated and incorporated with Shan Industries, and we have here Mr. Zafar is with us from Shan Industries. He will be communicating and explaining about the equipments and what kind of product and what are their market reach in the industry in the Pakistan market, and what are their quite aims, and would be his reviews about the HVAC trend organized by HRA Pakistan in Marriott Hotel. Yes, please, sir. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम ज़फ़र अहमद है, मैं मैनेजर सेल एंड मार्केटिंग हूँ फॉर शान इंडस्ट्रीज़, शान ग्रुप। शान ग्रुप जो है गुज़श्ता 30 साल से अपनी सर्विसेज जो है HVAC मैन्युफैक्चरिंग और कॉन्ट्रैक्टिंग के अंदर दे रहा है, और हम यहाँ पे जो जो अशरे है इसमें एक्सपो में जो पार्टिसिपेशन है वो बिकॉज हम लेके आए हैं यहाँ पे कुछ मटेरियल्स, कुछ इक्विपमेंट्स जिसको हम यहाँ पे जो है शोकेस कर रहे हैं ताकि लोगों को अवेयरनेस हो लोकल मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से। अच्छा, हम यहाँ पे जो थीम है उस थीम को लेके जो थीम है हमारी थीम है कि हम लोकल मैन्युफैक्चरिंग को सपोर्ट करें, लोकल बाय करें और लोकल मैन्युफैक्चरिंग को और ज़्यादा प्रमोट करें ताकि हमारा जो ज़र मुबादला बाहर जाता है वो कम से कम हो और खुद इन्हासारी की तरफ हम बढ़ सकें। अच्छा, हमारे पास जो इक्विपमेंट की लाइन है उसमें हम जो है एयर डिवाइसेस से लेके एयर हैंडलिंग यूनिट तक लोकली ही मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, और उसमें वो कंपोनेंट जो बाहर से नेसेसिटी है जो बाहर से इंपोर्ट करने पड़ रहे हैं, सिर्फ हम वही आइटम जो हैं बाहर से इंपोर्ट करके अपने सिस्टम में लगा रहे हैं। अदरवाइज पूरी हमारी 85 to 90% हमारी लोकल मैन्युफैक्चरिंग है। राइट, थैंक यू वेरी मच। सर वाज विद अस फ्रॉम शान इंडस्ट्रीज़, और इन्होंने सबसे अच्छी जो बात की है कि वो पाकिस्तान में इस टाइम पे हम लोग जितनी अपनी प्रोडक्ट लेवल है वो इंपोर्ट की तरफ लेकर जा रहे हैं, और जिसकी वजह से हमारा जो करंट डेफिसिट है वो काफ़ी डिस्टर्ब हुआ है। इसकी बुनियादी रीज़न ये है कि हमारी जो लोकल इंडस्ट्रीज़ हैं उनको उस तरह से सपोर्ट नहीं किया जा रहा है, और डेफिनेटली हमारी अवलीन कोशिश और तरजीह होनी चाहिए कि मेड इन पाकिस्तान इक्विपमेंट ना सिर्फ यहाँ पे यूटिलाइज़ हो बल्कि ये चीज़ बाहर भी एक्सपोर्ट हो। जैसे इन्होंने ब्रीफ किया कि ये चीज़ इस चीज़ से आपका जो करंट डेफिसिट है वो इम्प्रूव होगा और पाकिस्तान जो होगा वो तरक्की की राह पर गामज़न होगा। थैंक यू सो मच। इस्लाम। वेलकम सर।